हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? तो ठीक होंगे। तो मैंने खा लिया था खाने को, मुझे आना था ड्यूटी, तो हम मेट्रो से पहुंच गए थे पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन। देखिए, पुरानी दिल्ली रेलवे स्टेशन आ गया था। मैं चल दिया था प्लेटफॉर्म की ओर, क्योंकि गाड़ी हमारी प्लेटफॉर्म पर लगने वाली थी। तो देखिए कितनी भीड़ भाड़ भी ठीक ठाक, गर्मी भी खूब पड़ रही थी। अब तो बहुत गर्मी पड़ने लगी। मेरी गाड़ी आ गई थी प्लेटफॉर्म पर, और सभी यात्री देखो कितने, मतलब भगदड़ बहुत हो जाती है, क्या बताएँ। प्लेटफॉर्म पर तो गाड़ी रुकते ही, और मैं चढ़ गया था अपनी ट्रेन में। और ये 3 AC का इकोनॉमी कोच है। कोच अच्छा था, साफ़ सुथरा था, बढ़िया था। बाहर गर्मी थी तो अंदर आके थोड़ा सुकून मिला, और गाड़ी अपने समय से बिल्कुल चल पड़ी थी। और देखिए सब अपने अपने सीट पर कब्जा किए हुए थे। तो 2 घंटे का सफ़र करने के बाद आखिरकार मैं पहुंच गया था अपने डेस्टिनेशन रोहतक। लेकिन भाई गर्मी भी बहुत है। जैसे ही मैं कोच से बाहर निकल के आया गैलरी में, तो ऐसा भौंका सा मारा था गर्मी का बहुत बुरा। बस यह कि गाड़ी रुकने का इंतज़ार था, और गाड़ी रुकते ही मैं उतर